हेलो दोस्तों, आज पैनासोनिक का बारे में मैं बता रहा हूँ। पैनासोनिक NC-GK1WTZ इलेक्ट्रिकल किटल। इसका 1.7 लीटर है। 1850 वोल्ट है। कैपेसिटी है 1.7 लीटर एंड 1850 वोल्ट। हाई वैल्यू ब्रश्ड स्टेनलेस स्टील बॉडी, power switch with the pilot lamp, dual water window with water level indicator, one push button for opening LED। अच्छा है, कमती रेट है। स्केल फिल्टर है, पावर स्विच विद पिलॉट लैम्प, वाटर लेवल इंडिकेटर भी है। 1.7 लीटर का ये पानी गर्म करने का पैनासोनिक का ब्रांड है। इनके हिसाब को मेरा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। रॉबर्ट न्यूज़ चैनल को फिर मिलेंगे मेरा अगला वीडियो पर। अच्छा मॉडल है, डिज़ाइन भी अच्छा है, देख लीजिए। वाटर लेवल का इंडिकेटर भी है। सपोर्ट करना मत भूलिए रॉबर्ट न्यूज़ चैनल को।